Hi to everyone, this is Sujit Singh. Welcome to all my lovely audience on my YouTube channel. तो अभी की जो करंट सीरीज़ है वो है बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन और ये इस सीरीज़ का लेक्चर नंबर 8 है। लेक्चर नंबर 7 में हमने बहुत ही डिटेल वे में अंडरस्टैंड किया कि ह्यूमन हार्ट के अंदर कितने टाइप के चैम्बर्स होते हैं और उन चैम्बर्स में किस तरह का ब्लड का सर्कुलेशन होता है। साथ में साथ हमने अंडरस्टैंड किया कि ह्यूमन हार्ट के अंदर क्या प्रेजेंट है बेटा, कार्डिक मसल्स और कुछ कार्डिक मसल्स जो है ना उनके अंदर मॉडिफिकेशन होने की वजह से फाइब्रस कैरेक्टर आ गए हैं, जिन्हीं को हमने क्या अंडरस्टैंड किया था, नोडल टिश्यू। तो ह्यूमन हार्ट के अंदर 4 डिफरेंट टाइप के नोडल टिश्यू हैं: साइनो एट्रियल नोड, एट्रियो वेंट्रिकुलर नोड, बंडल ऑफ हिस एंड परकिंजी फाइबर। आज की क्लास में हम अंडरस्टैंड करेंगे कि कार्डिक साइकिल क्या होती है और साथ में साथ जब ह्यूमन हार्ट अपने फंक्शन को परफॉर्म कर रहा है, कंडक्शन और रिलैक्सेशन परफॉर्म कर रहा है, तो वॉल्व की ओपनिंग और क्लोजिंग की वजह से अगर हम अंडरस्टैंड करते हैं कि हार्ट साउंड क्यों जनरेट होता है, तो सडन क्लोजर ऑफ हार्ट वॉल्व, ठीक है। तो कस्पिड वॉल्व्स बंद होते हैं तो फर्स्ट हार्ट साउंड जनरेट होता है, और सेमिलुनार वॉल्व बंद होते हैं तो सेकंड हार्ट साउंड जनरेट होता है। और इन सारी चीज़ों को हम बहुत ही डिटेल मैनर में अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है। तो देखो, एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना कि जैसे ही कंडक्शन स्टार्ट होता है ना, तो हमारी हार्ट की सबसे लार्जेस्ट नोडल टिश्यू कौन सी बेटा, साइनो एट्रियल नोड है। कौन सी है? साइनो एट्रियल नोड। और साइनो एट्रियल नोड जब डीपोलराइज होंगे, डीपोलराइज का मतलब है कि सिस्टोलिक इवेंट का मतलब है कॉन्ट्रैक्शन होना। तो जैसे ही ये डीपोलराइज होंगे, साइनो एट्रियल नोड वो सिग्नल देंगे किसे बेटा, एट्रिया। एट्रिया जो है हार्ट के अपर चैम्बर को हम बोल रहे हैं। तो जैसे ही साइनो एट्रियल नोड डीपोलराइज होंगे, मतलब इनका मेम्ब्रेन पोटेंशियल चेंज होगा, ये सिग्नल देंगे एट्रिया को। और एट्रिया जब सिग्नल जाएगा तो एट्रिया क्या हो जाएगी, डीपोलराइज हो जाएगी। मीन्स जो सेल का मेम्ब्रेन पोटेंशियल है वो क्या हो गया, चेंज हो गया। तो साइनो एट्रियल नोड जो है सिग्नल देगा किसे बेटा, एट्रिया को। और फर्दर ये सिग्नल जो है साइनो एट्रियल नोड होते हुए एट्रियो वेंट्रिकुलर नोड, एट्रियो वेंट्रिकुलर नोड से बंडल ऑफ हिस, और बंडल ऑफ हिस से परकिंजी फाइबर। ओपन परकिंजी फाइबर जो है फर्दर जब सिग्नल पास ऑन होंगे बेटा, तो हम बोलते हैं कि वेंट्रिकल्स क्या हो चुके हैं, डीपोलराइज हो चुके हैं, ठीक है। अब देखो, दो वर्ड्स आते हैं ना, आप इसको रिलेट करना कि जनरली इन दो वर्ड्स में अगर हम अंडरस्टैंड करते हैं कि इन दो वर्ड्स की मीनिंग क्या होती है, तो इसको समझने के पहले हम छोटा सा एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंड करते हैं कि फॉर एग्जांपल कोई सेल है, वो अभी रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल में है, या आप बोल सकते हो अभी रेस्ट की स्टेट में क्या है बेटा, प्रेजेंट है। अब किसी भी सेल को हम कैसे बोल सकते हैं कि वो सेल जो है रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल में है या एक्शन मेम्ब्रेन पोटेंशियल में है, तो हम उस पर्टिकुलर सेल का मेम्ब्रेन पोटेंशियल को क्या करते हैं बेटा, चेक करते हैं। एक डिवाइस होता है जिसकी हेल्प से हम सेल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर कितना मेम्ब्रेन पोटेंशियल जनरेट हो रहा है, मीन्स चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, हम वोल्टामीटर की हेल्प से क्या करते हैं, इसको डिटरमाइन करते हैं। तो सपोज कोई सेल है जो अभी रेस्ट की स्टेज में प्रेजेंट है, ठीक है। तो रेस्ट स्टेज में प्रेजेंट है तो सेल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अक्रॉस जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन है, उसकी वजह से कितना मेम्ब्रेन पोटेंशियल जनरेट हो रहा है बेटा, -70 मिली वोल्ट। एंड देन इस सेल को हमने क्या प्रोवाइड कर दिया, स्टिमुलस प्रोवाइड कर दिया। और जैसे ही हमने इस सेल को स्टिमुलस प्रोवाइड किया, सेल ने अपना क्या चेंज कर लिया बेटा, चेंज इट्स मेम्ब्रेन पोटेंशियल। और मेम्ब्रेन पोटेंशियल के चेंज होने की वजह से आपने देखा कि सेल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के सराउंडिंग में फर्दर फर्दर क्या हो गया बेटा, उसका चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हो गया। तो जो सेल का मेम्ब्रेन पोटेंशियल पहले -70 मिली वोल्ट था, अब वो सेल का मेम्ब्रेन पोटेंशियल कितना हो गया, +30 मिली वोल्ट। अब देखो, इस सेल को हमने बोला रेस्टिंग स्टेज में सेल प्रेजेंट है, बट ये सेल किस स्टेज में आ चुकी है, एक्शन स्टेज में आ चुकी है। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन का मेम्ब्रेन पोटेंशियल -30 मिली वोल्ट है। इट मीन्स सेल किस स्टेट में आ चुकी है, डीपोलराइज स्टेट में आ चुकी है, मीन्स एक्साइट हो चुकी है, मीन्स कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, ठीक है। देन दोबारा से ये सेल जो है अपने इनिशियल कंडीशन पर आने की जो है, तो फर्दर एक स्टेज आती है जिसको हम बोलते हैं रीपोलराइजेशन। तो रीपोलराइजेशन में +30 मिली वोल्ट से दोबारा से सेल किस स्टेट में आ जाती है बेटा, -70 मिली वोल्ट। इस प्यारे से कॉन्सेप्ट को ना हम न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में बहुत ही डिटेल मैनर में अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है।
देन इसके बाद एक टॉपिक आता है बेटा जिसको हम बोलते हैं कार्डिक साइकिल। अब देखो कार्डिक साइकिल को अंडरस्टैंड करने के लिए ना हम इस तरीके से समझते हैं कि कार्डिक साइकिल है क्या। तो कार्डिक साइकिल जो है ना वो एक तरह का ड्यूरेशन है एक सिंगल हार्ट बीट का। मीन्स जो एक नॉर्मल हेल्दी पर्सन जो है वो 1 मिनट के अंदर 72 टाइम्स उसका हार्ट क्या कर रहा है बेटा, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर रहा है। ठीक है, तो हम बोलते हैं कि कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन इन हार्ट चैम्बर मीन्स एट्रिया और वेंट्रिकल्स का कंप्लीट लेवल पर कॉन्ट्रैक्शन हो जाए और कंप्लीट लेवल पर क्या हो जाए, रिलैक्सेशन हो जाए। ये जब प्रोसेस चलता है तो ह्यूमन का हार्ट क्या कर रहा है बेटा, बीट कर रहा है। तो एक कार्डिक साइकिल क्या है, इट इज अ ड्यूरेशन ऑफ सिंगल हार्ट बीट। अब देखो एक सिंगल हार्ट बीट का ड्यूरेशन कितना निकल के आ रहा है बेटा, 0.8 सेकेंड। तो 0.8 सेकेंड कैसे हमने फाइंड आउट किया, क्योंकि 1 मिनट के अंदर पर्सन का हार्ट जो है 72 टाइम्स बीट कर रहा है, तो 60 सेकेंड डिवाइडेड बाई 72 टाइम्स को अगर हम इक्वलाइज करते हैं तो बेटा क्या निकल के आता है, 0.8 सेकेंड। ये बात क्लियर, ये बात क्लियर है बेटा सभी को। ऑल्टरनेटिवली हम कार्डिक साइकिल को और कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो हमने बोला कि हार्ट की चैम्बर का कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन हो और कंप्लीट रिलैक्सेशन हो। तो एक डिफिनेशन तो हमने हाईलाइट कर दिया कि कार्डिक साइकिल क्या है बेटा, इट इज अ ड्यूरेशन ऑफ सिंगल हार्ट बीट, दैट इज 0.8 सेकेंड। ठीक है, कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन एंड कंप्लीट रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट चैम्बर। ठीक है, तो हार्ट चैम्बर क्या है बेटा, एट्रिया और वेंट्रिकल है। तो एट्रिया और वेंट्रिकल में कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन भी हो जाए और कंप्लीट रिलैक्सेशन भी हो जाए, तो हम इस चीज़ को क्या बोलते हैं, कार्डिक साइकिल है। ये बात क्लियर, ये बात क्लियर है। अब देखो वन हार्ट बीट का ड्यूरेशन कितना निकल के आया बेटा, 0.8 सेकेंड। ठीक है, अब देखो दो टर्म्स आप हमेशा रिलेट करना कि जब भी अगर सेल के बारे में एक्साइटेशन की बात की जा रही है, मतलब सेल क्या होगी बेटा, डीपोलराइज होगी, मतलब डीपोलराइजेशन की प्रोसेस होगी। मींस सेल का मेम्ब्रेन पोटेंशियल -70 मिली बोल्ट से सेल का मेम्ब्रेन पोटेंशियल कितने में चेंज हो गया, +30 मिली बोल्ट। ठीक है, तो हम बोलते हैं कि एक्साइटेड हो गई है सेल, मींस एक्शन स्टेज में आ चुकी है और वो क्या हो गया, अपने मेम्ब्रेन पोटेंशियल को उसने चेंज कर लिया, डीपोलराइज कर लिया है। तो डीपोलराइजेशन आगे चल करके लीड करेगा किस तरह के इवेंट को बेटा, सिस्टोलिक इवेंट। सिस्टोलिक इवेंट का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन, लीड टू कॉन्ट्रैक्शन, कहाँ पर, एट्रिया के अंदर। ये बात क्लियर, ये बात क्लियर है। तो एक्साइटेड अगर टर्म लिखा है मीन्स समझ जाना सेल डीपोलराइज होगी, या डीपोलराइज हो गई तो मतलब समझ जाना कि सेल जो है सिस्टोलिक इवेंट में आ रही, मीन्स कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, मीन्स ब्लड को क्या किया जा रहा है, पंप किया जा रहा है एट्रिया से वेंट्रिकल और वेंट्रिकल से फर्दर एरोटा के थ्रू पूरे बॉडी में क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। ये लेफ्ट साइड की हमने बात किया। वहीं अगर हम राइट साइड की बात करते हैं तो राइट एट्रिया से राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी से पल्मोनरी सर्कुलेशन की तरफ जाएगा। ठीक है, सिमिलर वे में अगर दूसरे टर्म को हम आइडेंटिफाई करते हैं तो रिलैक्स्ड मीन्स सेल ने दोबारा अपना जो है रीपोलराइजेशन किया है। मीन्स जो सेल एक्शन मेम्ब्रेन पोटेंशियल में है वो अपनी मेम्ब्रेन पोटेंशियल को दोबारा से -70 मिली बोल्ट की तरफ शिफ्ट कर रहा है। तो रिलैक्स्ड मीन्स रीपोलराइजेशन, रीपोलराइजेशन जो है लीड करेगा बेटा क्या, रिलैक्सेशन। रिलैक्सेशन मतलब डायसिस्टोलिक इवेंट हो रहे हैं, मतलब हार्ट के चैम्बर के अंदर ब्लड की फिलिंग हो रही है। ये बात क्लियर, ये बात क्लियर है। अब देखो ये जो वन हार्ट बीट का ड्यूरेशन है 0.8 सेकेंड, इसे हमने 8 पार्ट में क्या कर दिया बेटा, डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पर जो इनर रिंग है वो हम रिप्रेजेंट करते हैं बेटा एट्रिया को, और जो आउटर रिंग है ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं वेंट्रिकल्स को। ये बात क्लियर, ये बात क्लियर है। तो इनर रिंग जो है वो एट्रिया के रिप्रेजेंटेशन को हमने हाईलाइट किया है, और आउटर रिंग जो है वो वेंट्रिकल के रिप्रेजेंटेशन को हाईलाइट किया है। अब देखो कुछ इसमें रीजन ऐसे दिख रहे हैं जो ब्लैकिश कलर है। तो जो ब्लैक कलर के रीजन है ना वो ये इंडिकेट करते हैं कि वो उस चैम्बर के अंदर क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। तो इनर साइड अगर आप देखोगे तो इस 0.8 सेकेंड के 8 पार्ट में केवल 1 पार्ट के अंदर 0.1 सेकेंड के इवेंट के अंदर एट्रिया क्या हो रही है, कॉन्ट्रैक्ट हो रही है। और पूरे टाइम अगर आप देखोगे तो 0.7 सेकेंड में एट्रिया क्या हो रही है, डायसिस्टोलिक इवेंट हो रही है। ये बात क्लियर है। सिमिलर वे में अगर हम आउटर रिंग को हाईलाइट करते हैं तो आउटर रिंग जो है अगर हम 0.1 सेकेंड के अंदर की बात करते हैं तो यहाँ पर एट्रिया तो कॉन्ट्रैक्ट हो रही है बट वेंट्रिकल्स क्या हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं। ये बात क्लियर, ये बात क्लियर है। तो इसी चीज़ को हमने हाईलाइट किया है कि 0.8 सेकेंड को हमने
3 इवेंट्स के अंदर क्या कर दिए, डिवाइड कर दिए। 0.1 सेकंड का इवेंट, 0.3 सेकंड का इवेंट, 0.4 सेकंड का इवेंट। अब देखते हैं कि 0.1 सेकंड के अंदर क्या हो रहा है। तो 0.1 सेकंड के इवेंट के अंदर अगर हम देखते हैं एट्रिया, तो एट्रिया क्या है बेटा, एट्रिया क्या है, इनर रिंग है। तो इस 0.1 सेकंड के अंदर एट्रिया क्या हो रही है, कॉन्ट्रैक्ट हो रही है। सिमिलर वे में वेंट्रिकल्स क्या हो रहे हैं बेटा, रिलैक्स हो रहे हैं। तो जो ब्लैकेस्ट पार्ट है मतलब सिस्टोलिक इवेंट, सिस्टोलिक इवेंट है मतलब कॉन्ट्रैक्शन का प्रोसेस हो रहा है। तो एट्रिया 0.1 सेकंड में एट्रिया क्या हो रहे हैं बेटा, सिस्टोलिक इवेंट हो रहे हैं। सिस्टोलिक मतलब कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकल क्या हो रहा है बेटा, डायसिस्टोलिक मीन्स रिलैक्सेशन। और ये चीज़ हमने यहाँ पर कलर के कॉम्बिनेशन की हेल्प से भी अंडरस्टैंड कर लिया कि इनर रिंग जो है रिप्रेजेंटेशन करता है एट्रिया को, आउटर रिंग रिप्रेजेंट करता है वेंट्रिकल। अब एट्रिया और वेंट्रिकल के अंदर दो ही तरह के इवेंट चलेंगे, आइदर कॉन्ट्रैक्शन होगा आइदर रिलैक्सेशन होगा। कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है मतलब सिस्टोलिक इवेंट हो रहा है, रिलैक्सेशन हो रहा है मतलब डायसिस्टोलिक इवेंट हो रहा है। ये बात क्लियर है, ये बात क्लियर है। अब देखो इसी तरीके से 0.3 सेकंड के अंदर अगर हम एट्रिया की बात करते हैं तो एट्रिया क्या हो रहा है बेटा, रिलैक्स हो रहे हैं। 0.3 सेकंड के अंदर एट्रिया क्या हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं। तो रिलैक्स हो रहे हैं मतलब कैसा इवेंट है बेटा, डायसिस्टोलिक। और आउटर रिंग की अगर हम बात करते हैं तो वेंट्रिकल्स यहाँ से क्या हो रहे हैं बेटा, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है मतलब सिस्टोलिक इवेंट हो रहा है। और 0.4 सेकंड के अंदर की अगर हम बात करते हैं, इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक की बात करते हैं, तो ये कौन सा इवेंट है बेटा, 0.4 सेकंड का इवेंट है। और 0.4 सेकंड के अंदर अगर आप देखोगे तो इनर रिंग भी वाइट कलर में है और आउटर रिंग भी क्या है, वाइट कलर में है। वाइट कलर है मतलब यहाँ पर हम अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि दोनों हार्ट के चैम्बर क्या हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं। तो एट्रिया भी रिलैक्स हो रही है और वेंट्रिकल भी क्या हो रहा है, रिलैक्स हो रहे हैं। मतलब ये दोनों कैसे इवेंट चल रहे हैं, डायसिस्टोलिक इवेंट चल रहे हैं। तो हम बोल सकते हैं कि 0.4 सेकंड का जो इवेंट है वो कैसा इवेंट है, ज्वाइंट डायसिस्टॉल। और इसी 0.4 सेकंड के अंदर हार्ट के वॉल्व्स ओपन होते हैं और हार्ट के सारे चैम्बर्स क्या हो रहे हैं, फिल हो रहे हैं। ये बात क्लियर है, ये बात क्लियर है। तो हम आगे चल के अंडरस्टैंड करेंगे कि इसी 0.4 सेकंड के अंदर हार्ट की फिलिंग लगभग 70% फिलिंग जो है वो क्या हो जाती है बेटा, कंप्लीट हो जाती है। और रिमेनिंग जो हार्ट की फिलिंग है वो कहाँ हो रही है, कहाँ हो रही है, 0.1 सेकंड के अंदर हो रही है। ठीक है, ये फीलिंग कैसी है, ये फीलिंग कैसी है बेटा, पैसिव फीलिंग है। लेकिन अगर हम 0.1 सेकंड के इवेंट की बात करते हैं और यहाँ पर ब्लड की फिलिंग की बात करते हैं तो हम बोलते हैं कि रिमेनिंग 30% जो ब्लड की फिलिंग हो रही है वो 0.1 सेकंड में जाके क्या हो रही है बेटा, कंप्लीट हो रही है। और 0.1 सेकंड के अंदर जो ब्लड की फिलिंग होती है वो कैसी होती है, एक्टिव होती है। क्यों एक्टिव होती है, क्योंकि यहाँ पर एट्रिया क्या हो रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं। और एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो उस टाइम पर वेंट्रिकल क्या होंगे, रिलैक्स होंगे। तो वेंट्रिकल के अंदर ब्लड की फिलिंग हो रही है। ये बात क्लियर, ये बात क्लियर है। अब देखो इसी पूरे कार्डिक साइकिल को हमने ऑल्टरनेटिवली एक डायग्राम के थ्रू और हाईलाइट कर दिया कि इस 0.8 सेकंड के अंदर हर्ट साउंड कहाँ जनरेट हो रहे हैं, दो हर्ट साउंड के बीच का ड्यूरेशन कितना है और हर्ट की फिलिंग कैसे हो रही है। और इन चैम्बर के अंदर अगर हम देखते हैं तो सिस्टोलिक इवेंट कहाँ कहाँ चल रहा है। ये बात क्लियर, ये बात क्लियर है। तो 0.8 सेकंड के इवेंट को हमने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, 0.1 सेकंड, 0.3 सेकंड और बेटा 0.4 सेकंड। ये बात क्लियर है। तो 0.1 सेकंड के अंदर एट्रिया इनर रिंग क्या हो रही थी, कॉन्ट्रैक्ट हो रही, कॉन्ट्रैक्ट हो रही मतलब सिस्टोलिक इवेंट हो रहा है। ये बात क्लियर है। और 0.3 सेकंड के अंदर अगर हम देखते हैं तो आउटर रिंग क्या हो रही थी, कॉन्ट्रैक्ट हो रही है। आउटर रिंग मतलब जहां पर हमने रिप्रेजेंट किया था कि जो ब्लैक कलर का पार्ट है मतलब वो कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है मतलब सिस्टोलिक इवेंट हो रहा है। 0.4 सेकंड के अंदर अगर हम बात करते हैं तो 0.4 सेकंड के अंदर एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों ही क्या हो रहे थे, रिलैक्स हो रहे थे। तो हमने इसी इवेंट को बोल दिया था ज्वाइंट डायसिस्टॉल। अब देखो अगर हम अंडरस्टैंड करते हैं तो 0.1 सेकंड के अंदर एट्रिया क्या हो रही है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, बट वेंट्रिकल्स क्या हो रहे थे, रिलैक्स हो रहे थे। अब देखो इस पॉइंट पर, इसी पॉइंट पर हर्ट के अंदर फर्स्ट साउंड जनरेट होता है। ठीक है, अब हर्ट का फर्स्ट साउंड कैसा होता है बेटा, लब होता है। इसका ड्यूरेशन तो ज़्यादा होता है बट इसकी पिच बहुत धीमे कम होती है। तो आप बोल सकते हो कि स्टेथोस्कोप की हेल्प से आप आसानी से किसको सुन सकते हो, जिसकी पिच ज़्यादा होगी लेकिन उसकी पिच तो ज़्यादा है लेकिन ड्यूरेशन क्या है, कम है। तो हर्ट के अंदर कितने साउंड जनरेट होते हैं बेटा, दो तरह के साउंड जनरेट होते हैं। फर्स्ट हर्ट साउंड को हम बोलते हैं लब और सेकंड हर्ट साउंड को हम बोलते हैं डब। तो फर्स्ट हर्ट साउंड कब जनरेट होते हैं बेटा, कब जनरेट होते हैं, तो हर्ट साउंड जो है ना वो वॉल्व के बंद होने की वजह से होते हैं। और फर्स्ट हर्ट साउंड तभी जनरेट होते हैं जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व क्लोज होते हैं और उस टाइम पर सेमिलुनार वॉल्व क्या होंगे, ओपन होंगे। तो यहाँ पर हम अंडरस्टैंड करेंगे जनरली इस
पूरे कार्डिक साइकिल में हमने ये रिप्रेजेंटेशन किया है बेटा कि हार्ट साउंड जनरेट किस पॉइंट पर होते हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट पर अगर हम अंडरस्टैंड करते हैं तो फर्स्ट हार्ट साउंड जनरेट होते हैं, और इस पॉइंट पर जो है वो हार्ट के सेकंड साउंड क्या होते हैं, जनरेट होते हैं। और दोनों हार्ट के साउंड के बीच के ड्यूरेशन की अगर हम बात करते हैं तो 0.3 सेकेंड है। अब देखो इसी चीज़ को हमने हाईलाइट किया है यहाँ पर कि ब्लड की फिलिंग जो है हार्ट के अंदर कैसे होती है। तो ब्लड की फिलिंग जो है वो इस पॉइंट से ब्लड की फिलिंग स्टार्ट हो जाती है, और ब्लड की फिलिंग स्टार्ट होते जैसे ही 0.4 सेकेंड का इवेंट कंप्लीट होता है, तो 0.4 सेकेंड के इवेंट में वेंट्रिकल्स के अंदर जो है वो लगभग 70% ब्लड की क्या हो जाती है, फिलिंग हो जाती है। और इस टाइम पर जो है ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व क्या होंगे, ओपन होते हैं। तो हार्ट के अंदर कितने परसेंट ब्लड की फिलिंग हो जाती है बेटा, 70% ब्लड की फिलिंग हो जाती है। और ये फिलिंग कैसी है, पैसिव फिलिंग है। अब देखो पैसिव हमने टर्म क्यों यूज़ किया, क्योंकि यहाँ पर मसल्स क्या हो रही हैं, रिलैक्स हो रही हैं। देखो जनरली सेल के रिस्पेक्ट में एक्टिव और पैसिव को आप रिलेट करते हो ना, तो हम अंडरस्टैंड करते हैं कि जब भी सेल एनर्जी को यूटिलाइज करती है अपनी मेटाबॉलिक प्रोसेस को परफॉर्म करने के लिए, तो वो प्रोसेस कैसी है बेटा, तो हम बोलते हैं एक्टिव प्रोसेस है। लेकिन ब्रीथिंग के टर्म में और ह्यूमन हार्ट के रिस्पेक्ट में अगर कहीं टर्म एक्टिव और पैसिव आ रहा है, पैसिव टर्म आ रहा है, तो समझ जाना कि मसल क्या हो रही है, रिलैक्स हो रही है। सिमिलर वे में हम ब्रीथिंग वाले चैप्टर में भी ना अंडरस्टैंड करते हैं कि जब डायफ्राग्राम जो है रिलैक्स हो रही है, तो वो कैसा प्रोसेस है, पैसिव प्रोसेस है। तो मसल का अगर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो वो प्रोसेस कैसा है बेटा, एक्टिव प्रोसेस है। तो 70% ब्लड की फिलिंग किस इवेंट में हो रहा है बेटा, 0.4 सेकेंड इवेंट, और इसमें दोनों ही चैम्बर्स क्या हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं। तो 0.4 सेकेंड के कंप्लीट होते होते लगभग हार्ट कितना परसेंट ब्लड फिल हो जाता है, इस पॉइंट पर 70% ब्लड की क्या हो जाती है बेटा, फिलिंग हो जाता है। रिमेनिंग जो 30% ब्लड की फिलिंग है बेटा, वो यहाँ से स्टार्ट होता है, और 0.1 सेकेंड के कंप्लीट होते होते 30% ब्लड की भी क्या हो जाती है, फिलिंग हो जाती है। ये बात क्लियर है, ये बात क्लियर है। एक दो बार पढ़ोगे ना, चीज़ें आपको आसानी से अंडरस्टैंड होंगी, बस आपके कॉन्सेप्ट जो है ना वो क्लियर होने चाहिए। तो आप जितने अच्छे से एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, जितने अच्छे से आप नोट्स को प्रिपेयर कर सकते हैं ना बेटा, तो कोई भी कॉन्सेप्ट बहुत क्रिटिकल और बहुत हार्ड नहीं है। बायोलॉजी तो बहुत इंटरेस्टिंग है, बस आप चीज़ों को रिलेट करना सीख जाओ, ठीक है। अब देखो ह्यूमन हार्ट के अंदर कितने तरह के साउंड जनरेट होते हैं बेटा, दो डिफरेंट टाइप के साउंड जनरेट होते हैं। और ये साउंड क्यों जनरेट होते हैं, सडन क्लोजर ऑफ वॉल्व। अब देखो हाँ, ह्यूमन हार्ट के अंदर ना दो तरह के वॉल्व होते हैं, एक कस्पिड वॉल्व होता है और दूसरा क्या है, सेमिलुनार वॉल्व। कस्पिड वॉल्व को हम एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व भी बोलते हैं, क्योंकि एट्रिया और वेंट्रिकल चैम्बर के बीच में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो हार्ट साउंड जनरेट कब होते हैं बेटा, वॉल्व के बंद होने की वजह से होते हैं। तो अब ह्यूमन हार्ट के अंदर अगर हम देखते हैं, दो तरह के साउंड जनरेट होते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड को हम बोलते हैं लब, और सेकंड हार्ट साउंड को हम बोलते हैं डब। अब देखो फर्स्ट हार्ट साउंड क्यों जनरेट होते हैं, तो ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। सपोज अपर चैम्बर क्या है, एट्रिया, लोअर चैम्बर क्या है बेटा, वेंट्रिकल। तो एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जो ये ग्रीन कलर के डॉट्स हमने रिप्रेजेंट कर रखे हैं, ये क्या है बेटा, तो हम बोलते हैं ये वॉल्व है। कौन से वॉल्व है, कस्पिड वॉल्व है, ठीक है। तो हार्ट साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड मीन्स लब को जनरेट होने के लिए कस्पिड वॉल्व मीन्स ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व क्या होंगे, क्लोज होंगे। लेकिन उस टाइम पर सेमिलुनार वॉल्व क्या होंगे, ओपन होंगे। मीन्स उस टाइम पर फर्स्ट हार्ट साउंड के टाइम पर अगर आप देखोगे तो वेंट्रिकल क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं। जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा तभी ब्लड जो है एरोटा और पल्मोनरी आर्टरी में क्या होगा, फर्दर फ्लो करेगा। और कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से ब्लड अपर साइड फ्लो ना कर जाए, उस लिए इसलिए यहाँ पर कस्पिड वॉल्व क्या होता है बेटा, क्लोज होता है। सिमिलर वे में अगर हम अंडरस्टैंड करते हैं सेकंड हार्ट साउंड कब जनरेट होते हैं, सडन क्लोजर ऑफ सेमिलुनार वॉल्व। सेमिलुनार वॉल्व कहाँ प्रेजेंट होते हैं, वेंट्रिकल मीन्स लोअर चैम्बर के बेस पे क्या प्रेजेंट है, सेमिलुनार वॉल्व। कैसे होते हैं, मून शेप्ड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट हार्ट साउंड कब जनरेट हो रहे हैं, ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। और सेकंड हार्ट साउंड कब जनरेट हो रहे हैं बेटा, ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमिलुनार वॉल्व। ये बात क्लियर है, ये बात क्लियर है। अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, वेंट्रिकल सिस्टोलिक इवेंट हो रहा है, मीन्स वेंट्रिकल के अंदर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। हमने अंडरस्टैंड किया ना कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होंगे तभी तो ये ब्लड एरोटा के थ्रू और ये ब्लड फर्दर पल्मोनरी आर्टरी की तरफ फ्लो करेगा। तो फर्स्ट हार्ट साउंड के अंदर इवेंट कैसे चल रहा है, वेंट्रिकल का क्या हो रहा है, सिस्टोलिक इवेंट मीन्स कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। अब देखो इसकी पिच जो होती है ना, अगर हम अंडरस्टैंड करते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड की पिच कैसी होती है बेटा, लो होती है, लेकिन ड्यूरेशन जो है वो लॉन्ग होता है। इसी तरीके से अगर हम अंडरस्टैंड
अंडरस्टैंड करते हैं ड्यूरिंग वेंट्रिकल डायसिस्टॉल। वेंट्रिकल उस टाइम पर क्या होंगे, रिलैक्स होंगे। वेंट्रिकल अगर रिलैक्स हो रहे हैं तो एट्रिया उस टाइम पर क्या होंगे, कॉन्ट्रैक्ट। और एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो एट्रिया से ब्लड कहाँ आ रहा होगा, वेंट्रिकल्स के अंदर। मीन्स वेंट्रिकल के अंदर क्या हो रहा है, ब्लड की फिलिंग हो रही है। ये बात क्लियर है। इसका पिच कैसा है बेटा, हाई पिच है बट शॉर्टर ड्यूरेशन है। कैसा है बेटा, बहुत शॉर्टर ड्यूरेशन है। अगर इस चीज़ को हम ग्राफ के थ्रू अंडरस्टैंड करते हैं तो हमने बोल दिया कि ह्यूमन हार्ट के अंदर दो तरह के साउंड जनरेट हो रहे हैं। एक ह्यूमन हार्ट का फर्स्ट साउंड मीन्स लब, और दूसरा साउंड कैसा है, डब। तो ह्यूमन हार्ट के अंदर जो फर्स्ट साउंड जनरेट हो रहा है उसका ड्यूरेशन तो ज़्यादा है, लेकिन पिच कैसी है, पिच कैसी है, शॉर्ट। लेकिन सेकेंड हार्ट साउंड की अगर हम बात करते हैं तो सेकेंड हार्ट साउंड की पिच तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन ड्यूरेशन बहुत स्लो है। तो स्टेथोस्कोप की हेल्प से किस साउंड की पिच ज़्यादा आएगी, सेकेंड हार्ट साउंड की पिच ज़्यादा आएगी, लेकिन बहुत कम ड्यूरेशन के लिए आएगी। अब देखो कुछ एनसीईआरटी ने ना कुछ पॉइंट्स को हाईलाइट कर रखे हैं, उसी चीज़ को अगर हम अंडरस्टैंड करते हैं तो हमने बोला कि कार्डिक साइकिल के अंदर दो तरह के प्रोमिनेंट साउंड जनरेट होते हैं, लब और डब, जिसको आसानी से हम स्टेथोस्कोप की हेल्प से क्या कर सकते हैं, सुन सकते हैं। ठीक है, अब हमने अंडरस्टैंड किया कि फर्स्ट हार्ट साउंड कब जनरेट होता है बेटा, कस्पिड वॉल्व के बंद होने की वजह से होता है, और इसी साउंड को हम क्या बोलते हैं, लब साउंड बोलते हैं। इसका ड्यूरेशन तो क्या है, ज़्यादा है, बट बहुत शॉर्टर पिच की जो है वो जनरेट होते हैं। सेकंड हर्ट साउंड को हम क्या बोलते हैं बेटा, डब। और सेकंड हर्ट साउंड क्यों जनरेट होते हैं, क्योंकि सेमिलुनार वॉल्व क्या है उस टाइम पर बंद हो रहा है। तो देखो कस्पिड वॉल्व अगर ओपन है तो फर्दर कौन क्लोज होगा बेटा, सेमिलुनार। सेमिलुनार वॉल्व अगर क्लोज है तो उस टाइम पर कस्पिड वॉल्व क्या है, ओपन है। ये बात क्लियर। ऑल्टरनेटिवली ये इस तरह की प्रोसेस चलती रहती है। दीज साउंड्स आर क्लिनिकल डायग्नोस्टिक ऑफ, आप बोल सकते हो कि क्लिनिकल लेवल पर इस साउंड के इंटेंसिटी, साउंड के ड्यूरेशन, हमने अंडरस्टैंड किया था ना कि फर्स्ट हर्ट साउंड लब और डब के बीच का जो ड्यूरेशन है वो कितना है बेटा, 0.3 सेकेंड। अगर ये ड्यूरेशन चेंज हो जाएगा ना तो समझ जाना कि जो कार्डियोलॉजिस्ट है ना वो हार्ट का बिहेवियर अगर चेंज हो रहा है, मीन्स हार्ट के अंदर कोई ना कोई अबनॉर्मलिटीज़ आ रही हैं। तो एनसीईआरटी इसी चीज़ को डिफाइन करती है कि इन साउंड की हेल्प से हम क्या अंडरस्टैंड करते हैं बेटा, क्लिनिकल डायग्नोस्टिक सिग्निफिकेंस जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। आप बोल सकते हो हार्ट के अंदर अगर किसी भी तरह की डिफॉर्मिटी या एबनॉर्मलिटी आ रही है तो पर्सन का हार्ट साउंड का ड्यूरेशन, इंटेंसिटी, पिच क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। ये बात क्लियर है। अब देखो बहुत प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट एनसीईआरटी में है। एनसीईआरटी बच्चों को जनरली टफ लगती है, बट एनसीईआरटी डिमांड करती है कि एटलीस्ट आपको 2 से 3 बार एनसीईआरटी पढ़ना है, और पढ़ते टाइम जैसे जैसे आपकी कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी बढ़ती जाएगी उस टाइम पर एनसीईआरटी की लाइन आपको और डीपर वे में अंडरस्टैंड होगी। ठीक है, तो चलो अपना ख्याल रखो, अच्छे से पढ़ो एटलीस्ट, क्योंकि बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसे हम बहुत स्लो स्लो लेकर के चल रहे हैं ताकि आपके कॉन्सेप्ट और ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो। और क्योंकि नीट में अच्छा खासा इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 3 to 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो 3 to 4 क्वेश्चन का वेटेज बहुत ज़्यादा होता है बेटा, और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो जितना हो सकता है उतने आप अच्छे से पढ़ो, डिटेल में पढ़ो, और अच्छे लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करो। इस सीरीज़ में हम कुछ को अच्छे लेवल के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे, ताकि जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा है उसको आप रिलेट करके हाई लेवल के क्वेश्चन को क्या कर सको, सॉल्व कर सको। चलो, थैंक यू।